My name is Samreen Mahmood. I am a furniture and interior designer. I've done my furniture designer professional degree from VIFT, and then I pursued interior designing. I got some courses done, and then I pursued it further. So I've been doing this work from since it's my furniture is my family business, and it started from my great grandfather UP Saharanpur se. Uske baad mere dada ka bhi yahi kaam tha, mere father ka bhi yahi kaam hai. I was into furniture hamesha se, lekin uske baad when I was doing it, then I shifted to having something of my own. Jaise you have your own baby, to just raise it with your own values. Aap apne tarike se usko raise karte ho. So I started working on my own thing. Then I started figuring out its name or its her dynamics, how it's going to be, kaise kaam chalega. And it was a service, so I didn't need an investment earlier ki main invest karun ek service mein. So when I started my interior business, I figured out its name, I worked on its online platforms and etc. So the first project I got, I remember, it was all due to how confident I was, how sure I was that I was going to do it. The surety actually wasn't ki maine kaam mujhe hamesha se maine interior ka kiya hua hai ya is tarah ki koi baat thi. The surety which was coming inside me was from the fact that I knew ki if I did wrong, I know how to do it right. So aap failure se mujhe dar nahi lagta. तो मुझे गिरने से डर नहीं लगा था, मुझे गलती करने से डर नहीं लगा था. मुझे मेरी प्रायोरिटी ये नहीं थी कि मैंने पैसे कमाने, मेरी प्रायोरिटी थी कि मैंने वैल्यू दे के पैसे कमाने. तो द ग्रेटर द वैल्यू आई वॉन्टेड टू प्रोवाइड, द ग्रेटर आई वॉन्टेड माई बिजनेस टू गो विद इट. तो इसी तरह द फर्स्ट प्रोजेक्ट आई गॉट, उसमें आई वॉज एबल टू कन्विंस दैम इन द फर्स्ट मीटिंग. तो उसके बाद दे वरंट इवन इंटरेस्टेड कि उन्होंने लेआउट वगैरह मूड बोर्ड्स वगैरह देखने, विच वॉज पार्ट ऑफ वर्क. दे वर सो कॉन्फिडेंट कि नो आई थिंक यू विल बी एबल टू डू इट. I have been luckily raised in a family where gender roles weren't imposed, they weren't dictating me ye banna hai wo banna hai. Even I was shuffling in the beginning. Lekin when I realized no, I want to do a business, I don't want to do a job or something, I want to build something of my own. It wasn't exactly very clear to me in the beginning, lekin the passion to have something of my own and just build it, so I think that led me here. And I think the thing ki ye clerkon ki field hai ya phir main kaise itni mehnat karungi ya mushkil hai, that was far behind the thing I was looking at, the bigger picture. तो आई गेस दैट वॉज अ ग्रेटर मोटिवेशन. आई डिडंट गेट स्ट्रैंगल्ड इन टू कि नहीं औरतें ये नहीं करती हैं, लड़कियाँ ये नहीं करती हैं, फिर इट्स नॉट सेफ और समथिंग. द बिगर पिक्चर लेड मी वेयर आई एम टुडे, एंड इंशाल्लाह आई होप टू गो अहेड विद दिस. और जब काम करने जाती है उसे नहीं करने दिया जाता, और उसे बहुत ज़्यादा मसले आते हैं, और उसको एक्सेप्टेंस नहीं मिलती. इवन जिससे काम करवा रही हो, जिससे कर रही हो, द मोस्ट मैं कहती हूँ द रेजिस्टेंस आई गॉट वाज फ्रॉम माय ओन फैक्ट्री के ओन वर्कर कि अल्लाह बेटी की शादी करो, क्या ले आए हो यहाँ पर. तो अगेन आई विल से कि आपको यू हैव टू लुक एट द बिगर पिक्चर. सब तो कहेंगे, एंड व्हेन यू प्रूव देम रॉन्ग, व्हेन द फर्स्ट प्रोजेक्ट गॉट कंप्लीटेड, तब सबको ट्रस्ट आया, ओ माय गॉड शी अर्न फ्रॉम इट एंड शी डिड इट ऑन हर ओन, और इसका बिजनेस मॉडल क्या है. फिर व्हेन द सक्सेसेस केम एंड पीपल केम क्लोज एंड क्लोज एंड क्लोज, फिर वेंडर्स के भी खुद फ़ोन आने लग गए, फिर वर्कर्स भी मेरे पीछे पड़ गए कि बाजी काम नहीं आ रहा, बाजी आप दे दें काम. सो जब आप सक्सेस अचीव करते हो, अपना गोल अचीव करते हो ना, तब सबको आपके अंदर कॉन्फिडेंस आने लग जाता है. सो डोंट लुक एट द इनिशियल, आपको जो भी रिजेक्शंस, जो भी डीमोटिवेशंस मिल रही हैं, बिकॉज व्हेन यू विल अचीव व्हाट यू वांटेड टू, एवरीवन कम्स क्लोजर टू एंड दे विल बी लाइक के वी आर हेयर फॉर यू नाउ. मेरे नेल पेंट मैं लगाती भी थी और वो ख़राब भी होता था, फिर हाथ भी कटते थे, सब कुछ होता था, फिर हाथ ठीक हो जाते थे लेकिन टेबल बन जाता था. तो आई थिंक अगेन आई विल से इट्स अबाउट द बिगर पिक्चर. अब भी हाथ ठीक है मेरे, अब मैं बनवाती हूँ वो टेबल, सो मुझे आता है तो मैं बनवा सकती हूँ ना. तो इतना तो करना पड़ता है, यू हैव टू सेक्रीफाइस फॉर बिगर थिंग्स. तो आई थिंक दैट वॉज वर्थ द सेक्रीफाइस. मेरे से ये सवाल पूछा गया है कि अगर आप गोल रोटी बना सकती हैं, मतलब ये ठीक है आप कारोबार कर लेती हैं, एवरी थिंग यू आर वेरी सक्सेसफुल, लेकिन आप गोल रोटी बना लेती हैं, तो आई वॉज जस्ट आई स्टेड ब्लैंक एट हर फेस एंड वॉज लाइक, मैं रोटी भी बना लेती हूँ और जिस टेबल पे रखनी है वो टेबल भी बना लेती हूँ. तो एंड शी लुक ब्लैंक एट मी एंड आई वाज लाइक यस लेडी लेट मी मूव नाउ. सो यस आई डू गेट क्वेश्चंस लाइक दैट, लेकिन आई थिंक आई एम रेजिलिएंट, पुश मी बैक आई गेट बैक अप अगेन. सो दैट्स द एटीट्यूड आई थिंक दैट हैज़ बीन सेविंग मी फॉर नाउ.